अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं योगी नईम और आज हम बात करेंगे हिक्कफ पे। हिक्कप्स या हिक्कफ दोनों ही इंग्लिश के लफ्ज़ हैं। उर्दू में इसको हिचकी कहते हैं। हिचकी का प्रॉब्लम जब हो जाए तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। आम रूटीन में नॉर्मल हिचकी तो सबको आती है, लेकिन अक्सर ऐसी हिचकी होती है कि वो रुकने का नाम नहीं लेती, या लोग उसमें फिर ज़्यादा परेशान हो जाते हैं और हिचकी फिर काफ़ी देर तक चलती रहती है और वो हिचकी जो है वो शदीद परेशानी का बायस बनती है। थोड़ा सा इसके बारे में जानना ज़रूरी है कि हिचकी लगती क्यों है। आपका जो डायाफ्राम है, यहाँ पे गैसेस का इकट्ठे हो जाना, वो गैसेस जब रुक जाती हैं यहाँ पे, आपके जो स्टमक का मुंह है, यहाँ पे गैसेस इकट्ठी हो जाएं तो वो निकल ना पाएँ तो हिचकी लगती है। तो एक तो उसको निकालने की आपको मशक करनी होगी अगर आपको हिचकी ज़्यादा लगती है, और ये जानना होगा कि ये गैसेस बनती क्यों हैं, ये गैसेस यहाँ इकट्ठी क्यों हो जाती हैं, और अगर इकट्ठी हो जाती हैं तो उनका सलूशन क्या है। बहुत ज़्यादा तेज़ खाना खाने से गैसेस इकट्ठी होती हैं मैदे के मुंह के ऊपर, इसलिए आहिस्ता खाना खाया करें। जो इंसान का नसीब होता है वो उसको मिल जाता है, तेज़ी से खाने से नसीब बढ़ नहीं जाता। जिस दाने पे आपका नाम लिखा है, मेरा नाम लिखा है, वो मुझे मिल जाएगा। इसलिए बहुत आहिस्ता खाना खाया करें, बहुत तहम्मुल मजाजी से आराम से खाना खाया करें, खाना चबाते हुए खाया करें। जितना खाना चबा के खाएंगे उतना ही आप हिचकी से बच सकेंगे। और अब अगर गैसेस बनना शुरू हो गई हैं और आप ये चाहते हैं कि ये गैसेस ना बने, तो उसके लिए वायु मुद्रा बेहतरीन है। वायु मुद्रा किया करें, पहली उंगली फोल्ड कर लें, अंगूठे के साथ पकड़ लें। ये इसका नाम ही वायु है, गैसेस को कंट्रोल करने का मुद्रा। वायु कहते हैं गैसेस को, वायु मुद्रा गैसेस को कंट्रोल करने का मुद्रा। एक तो ये पूरे जिस्म में गैसेस को कंट्रोल करता है। लेकिन फ़ौरन रिजल्ट लेने के लिए अगर आप ये चाहते हैं कि हिचकी को रोकना चाहते हैं, हिचकी आपके जो है वो लग गई है और रुक नहीं रही, आपने पानी भी पी लिया है, आपने सारा कुछ कर लिया, लेकिन हिचकी नहीं रुक रही, गैसेस ज़्यादा बन चुकी हैं, तो फिर आपको उनको निकालना कैसे है। तो उसके लिए फिर ये होता है कि आप सांस निकाल पे पेट को 2-3 दफ़ा हरकत दें। इसकी मशक करना शुरू करें। आप सांस निकालने पे प्रैक्टिस करें, सांस निकालने पे फोकस करें, पेट को दबाएं और फिर 2-3 दफ़ा पेट को हरकत दें। तो इससे जो गैसेस इकट्ठी हो चुकी हैं आपके यहाँ पे डायफ्राम पे, वो निकलने में आपको मदद मिलेगी, आसानी होगी। आप ये 3-4 दफ़ा 5 दफ़ा ये मशक कर लेंगे तो इससे जो है वो गैसेस निकल जाएंगी, गैसेस का अखराज हो जाएगा और आपकी हिचकी रुक जाएगी। और आप और इसको अच्छा करना चाहते हैं तो फिर आप सांस मैक्सिमम निकाल के रोकें। सांस निकाल कर रोकें, बार बार निकालें, इससे आपकी गैसेस निकलेंगी, इससे आपकी हिचकी रुक जाएगी, फ़ौरन रुक जाएगी। लेकिन अब आपने जैसे पानी पिया था ना, अब उसका थोड़ा सा डिफरेंट तरीका अगर आप अपना लें पानी पीने का, तो हिचकी फ़ौरन रुक जाती है। और पानी जैसे ही ख़त्म होगा एक गिलास, तो आपके अंदर से डकार की शक्ल में गैसेस निकलेंगी। वो तरीका मैं आपके सामने पेश करूँगा। आपने खड़े हो जाना है, मैं घुटनों के बल खड़े होकर करूँगा, लेकिन आपने खड़े होकर करना है। और जैसे जैसे आपने आगे झुकना है, पानी आपके अंदर जाएगा। फॉरवर्ड बेंट का एक तरीका है, मैं आपके सामने पेश करूँगा। आम रूटीन में हम पानी जो पीते हैं वो यहाँ से पीते हैं। अभी आपने पानी यहाँ से पीना है, लेकिन आप आगे झुकेंगे तो पी सकेंगे। तो इससे एक
डकार की शक्ल में जो है वो गैस निकलती है अंदर से। अभी जैसे मैं ये पानी को ख़त्म किया है तो अंदर से डकार की शक्ल में थोड़ी सी गैस निकली है। ये अगर आप इस तरीके से पानी पीते हैं तो आपकी हिचकी फ़ौरन रुक जाएगी। ये बहुत आसान और आप घर में कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं, सीखने का कोई इसमें वो अमल नहीं है कि आप सीखने जाएं किसी के पास। आपने खड़े होकर करना है। आप जैसे जैसे फॉरवर्ड बेंड करते जाएंगे, आगे झुकते जाएंगे, पानी आपके मुंह के अंदर जाता जाएगा, आप उसको पीते जाएंगे। इससे आपकी जो गैस इकट्ठी हो जाती है यहाँ पे डायाफ्राम पे, वो बाहर निकल जाएगी। जैसे ही पानी ख़त्म होगा आपकी गैस, और आपको सुकून सा फील होगा और आपकी हिचकी भी रुक जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से फ़ायदा होगा, और हमेशा की तरह एक ही कहूँगा बात कि अगर कोई गलती हो तो मैं उसकी माफ़ी चाहता हूँ, और अगर उस गलती के बारे में आप हमें बता दें तो हम उसको ठीक करने की कोशिश करेंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।